मुल्क के जिस जिस कोने में भी सैलाब आया हुआ है, आप सबको गवाह बना के सबसे पहले उन लोगों से गुजारिश करना चाहता हूँ कि आप अपने आप को अकेला ना समझें। पाकिस्तान में बसने वाला हर शख्स आपके साथ मौजूद है। हर साहिब ईमान आपके लिए दुआ गो है। लोगों के दिल धड़कते हैं, घरों में माएँ बेटियाँ बहनें आपके लिए दुआ करती, और बड़ी जल्दी अल्लाह तबारक व तआला इस मुश्किल से निकलने के असबाब पैदा करेगा। दुआ ये है कि अल्लाह तुम्हारी जवानियों को सलामत रखे, अल्लाह तुम्हें बेपनाह बरकतें अता फरमाए। वो मजहबी समाजी तंजीमें जो इखलास के साथ वहाँ गईं, उन्होंने जाके वहाँ ड्यूटियाँ की, अल्लाह तबारक व तआला तुम्हें अपने फजल से बेहतरीन सिला अता फरमाए।